اخلاق زندہ ہے، پیر و خان زندہ ہے، عمر محمد زندہ ہے. تم جس کسی اور بھائی کے نام پر مارے وہ تمام زندہ ہے. اور یہ لوگ مار مار کر ہم کو سمجھ رہے کہ ہمارے دل میں خوف پیدا کر دیں گے. نہیں لگانو ڈرنا نہیں، ہم اللہ سے ڈرنے والے ہیں، ہم ان ظالموں سے ان شاطین سے نہیں ڈریں گے. اس جلسے میں حق کر کے اٹھو کہ میں اپنے دل میں مخلوق کے خوف کو ختم کروں گا، خالق کے خوف کو پیدا کروں گا. اس جلسے میں اٹھنے سے پہلے نوجوانوں اپنے آپ پر بات کر دو کہ میں عزم کر کے اٹھاؤں کہ میں آج سے ان شیطانی طاقتوں سے نہیں ڈروں گا، میں اللہ سے ڈروں گا. اگر تم یہ عزم اور حوصلہ اپنے سینے میں پیدا کرو گے تو دنیا کی کوئی طاقت ہم کو صرف نہیں کر پائے گی. ہم ہندوستان کے وزیر اعظم سے پوچھنا چاہتی ہوں، میں آ رہا تھا تو کسی نے ہمارے بار کے صحافی دوست نے کہا کہ ہندوستان کے وزیر اعظم نے گجرات میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ مجھے سب لوگوں نے کہا وزیر اعظم نے کہا کہ مجھے کہوانا کہا گیا، مجھے گنگو دیوی کہا گیا، مجھے بھسم اسور کہا گیا، مجھے بندر کہا گیا، مجھے راون کہا گیا، مجھے منٹل کہا گیا. ہندوستان کا وزیر اعظم، میں اس کی مذمت کرتا ہوں، کسی کو بھی اختیار نہیں ہے آپ کو گنگو دیوی کہنے کا، کسی کو بھی اختیار نہیں ہے آپ کو کہوانا بولنے کا، کسی کو بھی اختیار نہیں ہے کہ کسی کی غربت کا مذاق اڑانے کا. اسدالدین اویسی تمہارے سامنے کھڑا ہے، میں نے بھی اپنی تعلیم علمی کے دوران میں لندن میں میکڈونلڈس کے ٹیبلوں کو صاف کرتا تھا، ان کے بڑے کھلاڑیوں کو صاف کرتا تھا، اور اللہ نے الحمد للہ مجھے یہاں تک پہنچایا. مگر میں اس کی مذمت کرتا ہوں، جس کسی نے نریندر مودی کو گالیاں دی اس کی مذمت کرتا ہوں. مگر میرا سوال ہندوستان کے وزیر اعظم آپ سے ہے، جب آپ کو تکلیف ہوئی کسی نے آپ کو شیطان کہا، کسی نے آپ کو بندر کہا، کسی نے آپ کو راون کہا، کسی نے آپ کو منڈل کہا، تو بتاؤ ہندوستان کے وزیر اعظم آپ نے کیرلا میں کیسا کہا ان سبھاؤں کے بارے میں کہ ان کو صاف کرنے کی ضرورت ہے، ان کو پیوریفائی کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ کو تکلیف ہوئی ہندوستان کے وزیر اعظم، آپ کی ذات کو تکلیف ہوئی، آپ کی انفرادیت کو تکلیف ہوئی، تو آپ نے ہندوستان کے سطح کو مسلمانوں سے کہہ دیا کہ ان کو پیوریفائی کرنا ہے. کس نے آپ کو کیا ہے ہندوستان کے وزیر اعظم؟ کیا آپ کو تکلیف نہیں ہوئی کہ آپ نے ہندوستان کے مسلمانوں کے بارے میں اس طرح کہا؟ کس نے آپ کو بھسم اسور کہہ دیا؟ آپ کو تکلیف ہوئی؟ کسی نے آپ کو بندر راون کہا؟ آپ کو تکلیف ہوئی؟ ہندوستان کے وزیر اعظم، مجھے 70 سال سے پاکستانی کہا جا رہا ہے، بتاؤ میں کس سے شکایت کروں؟ مجھے 70 سال سے پاکستانی کہا جا رہا ہے وزیر اعظم، جبکہ میں نے جنا کے پیغام کو سنا دیا وزیر اعظم. آج آپ کو گالی یہ تو آپ گزار کے والوں کے سامنے اپنا رونا بولے کہ مجھے یہ کہا گیا، مجھے یہ کہا گیا، اور 70 سال سے مجھے پاکستان پاکستانی کہا گیا. میرے گھر کے سامنے آ کر نام آتے کہ مسلمان قبرستان یا پاکستان. آج میرے بچوں کی عمر 20 سال کی ہے، جنہوں نے 1940 کو سیاست نہیں دیکھی، جنہوں نے پولیس اکثر کو نہیں دیکھا، میرے 20 سال کے بچوں سے کہا جاتا ہے کہ قبرستان یا پاکستان. بتاؤ وزیر اعظم کہ انہیں آپ اپنی زبان سے کہتے کہ آج آپ کو بندر اور راون بولے، پھر وہ دہلی بولے تو آپ کو تکلیف ہوئی. میرے وزیر اعظم، کسی نے آپ کو پاکستانی نہیں کہا گا، مجھ کو کہا پاکستانی. کیا کہا آپ نے؟ خود کہا ہندوستان کے وزیر اعظم،
गुमान के तहत सन्यास निभा के तेरे काम में ये रिलीफ कैंप इसलिए चलाओ ताकि और बच्चे पैदा हो जाए। आजाद का धंधा और बसना से पहले तो तकलीफ हो रही है आदम डाक ने नहीं कहा था मिया मुर्शदा छोड़ दो क्या पहुंचा ध्यान नहीं आया कि आपकी जात हमारी जात से बड़ी है क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि आपकी शख्सियत हमसे बड़ी है बताओ वजीर आजम ये कौन सा इंसाफ तुम्हारा है कि तुमने उनको मियां मुर्शदा कहा तुमने उनसे कहा कि इनको मुसलमानों को साफ करना है प्यूरिफाई करना है इलाम ने कहा आज आपको तकलीफ हो रही है रो रहे हैं गुजरात के हाल के हालों में कि मेरे को ऐसा बोले मुझे ऐसा बोले मुझे ऐसा बोले मगर किसी ने आपको पाकिस्तानी तो नहीं कहा बताओ वजीर आजम क्या किसी ने आपसे कहा कि अपना मजहब छोड़कर अपने आधार मजहब पर जाओ मुझे बार बार कहते हैं कि अपना मजहब छोड़कर हिंदुइज्म में आ जाओ क्या किसी ने आपसे कहा मुझसे कहा जाता बताओ वजीर आजम ये कैसा इंसाफ है आपका आप इंसाफ की भीख तो मांग रहे हैं मेरे वजीर आजम हम आपसे पूछना चाहते हैं मणिशंकर अय्यर ने जो भी कहा मैं उसको नहीं मानता मगर आपकी जबान से कम से कम अफरोज का जिक्र तो होना चाहिए खाना जिसको राजस्थान में आपकी सरकार है आपकी सरकार में अफरोज को मारा गया और मारने वाला लव जिहाद की बात कर रहा था लव जिहाद की बात हम नहीं करते वजीर आजम आपके लोग करते हैं आरएसएस के लोग करते हैं संघ परिवार के लोग करते हैं वजीर आजम का आपकी धर्म संसद में विश्व हिंदू परिषद के धर्म संसद में नहीं कहा गया कि मुसलमान बच्चे लव जिहाद करना नहीं छोड़ेंगे तो मुसलमान बच्चों को ऐसा करेंगे वैसा करेंगे मगर आपकी जबान खामोश थी आपका एक मिनिस्टर कर्नाटका का वीडियो आ रहा और कहता है कि दुनिया में जब तक इस्लाम रहेगा गर्दा होगी बता वजीर आजम आपको चाय वाला नीच बोले में तकलीफ हो गई और मेरे मतलब को आपका मिनिस्टर खा लीजिए आप हिंदुओं के वजीर आजम है या पूरे हिंदुस्तान के वजीर आजम बताओ आप अगर आप हिंदुस्तान के वजीर आजम है तो निकाल कर फेंको तुम्हारे फकीर को जो मेरे दीन के बारे में कहता है कि जब तक मेरा दीन रहेगा दहशतगर्दी रहेगी हिंदुस्तान के वजीर आजम आपके उस नाफाक वजीर को बताओ कि मेरा दीन वो है जब आप आरएसएस अंग्रेजों के पैर काट रही थी गुलामी कर रही थी हम अपने सीरों को अंग्रेजों के सामने पेश कर रहे थे उन्होंने फजलत करा बाजिए अंडमान निकोबार की जेल में मौत को पसंद किया मगर तुम्हारे वो बहादुर जिसको तुम वीर बोल दे अंदामा फजल फैराबादी या मुसलमानों ने अंग्रेजों से फिर से खत नहीं लिखे कि माफ कर दो माफ कर दो आज वो लोग हमसे उंगलियां उठाकर हम पर तनकीद कर रहे वजीर आजम मगर हमारे वजीर आजम खामोश गुजरात में सब किधर जाकर रो रहे हैं वहां गुजरात में बन गए औरंगजेब मुगलई हैदराबाद में अगर कम की बेटी आई तो भरत मान ने मुगलई वेजिटेबल खाना खिला कोई खिला वजीर आजम आज भी वहां के घर खिला हटागत पटागत आप खुद खा मुगलई वेजिटेबल को खाना है मुझे केरी में उसकी लिज्जत वगैरह आ गई तो नान वेज में क्या लिज्जत होगी हम आपकी इज्जत करते आप वेजिटेरियन खाओ हम नान वेजिटेरियन खाएंगे हम मम्मी को खाते मम्मी बोली आप मत खाओ मेरे हिंदुस्तान के वजीर आजम का ये मामला मेरे भाई आज फ्रोजन की रूह तमाम उसको पुकार कर कह रही है
कि मुत्तहिद रहना है हमको और डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। लोग मुझसे बार बार सवाल करते हैं ओवैसी साहब ये क्यों जीते, वो लोग क्यों जीत गया। मेरे भाई तू तारीफ को नहीं जानते, नवरोज की हुकूमत 800 साल थी, 400 साल मैंने गुजारे और जब दूसरे आखिरी 400 साल उठाए तो तकलीफ में गुजारो, क्योंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब दावत दी उसको ठुकराया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मार्ग में बारे और जब देखा हजरत इब्राहिम मार्ग में आराम से बैठे और अब खूबसूरत शख्स आपके बाजू में बैठा है तो कहा इब्राहिम मेरे ख्याल से खड़ा हूं तुम आग के बाहर आओ। अब इब्राहिम ये समझा कि आग के बाहर नहीं आ सकते, अब इब्राहिम आग के बाहर आओ। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने भतीजे हैं तो लूत अलैहिस्सलाम को लेकर कहां गए, बैतुल मुकद्दस से, और अल्लाह ने क्या किया, पत्थरों को नाजिल किया, पत्थरों को ऐसे मसाइल का आसमान छू गया और मच्छर नमरूद की हार और उसके मान यादों का खातेमाक किया और अल्लाह ने एक नंगे मच्छर से कहा, उसको हुक्म दिया कि जा ये नमरूद के नाक में घुसकर उसके दिमाग को काटना शुरू कर दे। तो 400 साल तक वो एक अल्लाह मच्छर नमरूद के दिमाग को काटता था और नमरूद को सब लेकर गर्व होता था जो उसने अपने महल में कानून बना दिया कि जो कोई भी मुझसे मिलने आएगा पहले 3 धप्पे मेरे सर पे मारूंगा, तो जो मिलने आता बादशाह सलामत 3 धप्पे भर दिया। 3 ये तो अल्लाह कहे कि तुमको भी नमरूद की मौत कार मिल जाए। हम नहीं खत्म होने वाले हैं, अब बुलंदिया से हर इब्राहिम अलैहिस्सलाम 400 साल नमरूद एक लंगड़े मच्छर से परेशान रहा। ऐ दुनिया के जालिमों, ऐ वक्त के फिरौन और नमरूद और जंजीरों, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, हमारा मुकाम तुम नहीं जानते, हमारा मुकाम यह है सुनो जालिमों, जो हम पर गाय के नाम पर लम जिहाद के नाम पर खत्म कर रहे हैं। मेरी इज्जत यह है कि मेरा आल फरमाया का नाम मुझे तुझसे बहुत कम पर है मगर मेरी उम्मत इनकी अजमत तुझसे बढ़कर हमको मार रहे आप मारो। याद रखो हम खत्म नहीं होंगे जब तक हम जिंदा है दुनिया जिंदा है, जब तक हम जिंदा है दुनिया जिंदा है, जब तक अशहदुल्लाह इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह बोलने वाला रहेगा दुनिया रहेगी, तो हम नहीं तो दुनिया की इंतजार करते। दुनिया अगर आबाद है तो हमसे, तो हमारे बच्चे को हमारे भाई को हमारे बाप को हमारे बेटों को हमारे हम बच्चों कुरान को हमारे उलमाओं को सिर्फ इसलिए मार रहे हो ना कि वो मुसलमान है। इंसान अल्लाह ताला कुदरत भी अपना रंग दिखाती, आज अगर हम कौन ये समझ रहे तो हम बेसहारा है, आज अगर ये समझ रहे कि हमारी मदद पर कोई नहीं आएगा, यकीनन कोई नहीं आ रहा हमारी मदद को, कोई नहीं आ रहा हमारी मदद को, हम ग्रेन को भरी ट्रेन में मार रहे थे, कोई 150 लोग ट्रेन में बैठे हुए कोई मासूम बच्चे को बचाने को नहीं आ रहा। मुझे नफरत हो गई है कौमी एजेंसी की, जब लोग बात करते हैं जलसे करते हैं कौमी एजेंसी के नाम पर कितने जलसे करोगे, एक बच्चे को ट्रेन में मार रहे थे 17 साल के बच्चे को, क्या कौन से उसको मार दिए उसके भाई को मारे, मगर कोई ट्रेन में उसके नहीं आया उसको बताने के लिए। ये कौमी एजेंसी, ये मोहब्बत, ये संपत्ति कल्पने गंगा जमनी तहजीब कहां गई, गंगा जमनी तहजीब जब जुनेद को ट्रेन में मारा जा रहा था कोई नहीं आया, जुनेद की लाश पर प्लेटफॉर्म पर पड़ रही तो दूसरा भाई अपने तीसरा भाई दूसरे भाई को उठाया, जख्मी था
पुकार बार बार ट्रेन के स्टेशन पर रेलवे पुलिस वालों से लोगों से कि मेरे भाई जरा मेरे जख्मी भाई को उठाकर ये 25 क्रिया लेकर चलो दूसरी तरफ एम्बुलेंस से मैं अकेले नहीं उठा सकता। लेकिन इस प्लेटफॉर्म पर खड़ी है दूसरा भाई जख्मी भाई को उठाया कोई नहीं उठा रहा और अपने जख्मी भाई को 30 क्रिया उठाकर ऊपर लेकर गया और उसके बाद सब पॉइंट के अंदर जी को नहीं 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 ये गलत हुआ ये इनका मुल्क है उनका मुल्क नहीं है अरे किसका मुल्क है फिर ये किसका मुल्क है बताओ जनवर के नाम पर मुझे मारा जा रहा है लवजिहाद के नाम पर मुझे मारा जा रहा है हिंदुस्तान के सौ सौ आवाम से भीख मांग कर अपील कर रहा हूं अगर उसको भूल कर भी दियो तुम्हारे दिलों में इंसानियत पर जो फैसला कर दिया तो उठो लड़ो इन लोगों के खिलाफ मैं मरने तैयार हूं मुझे फिक्र नहीं है मगर याद रखो वक्फ को गरीब मरा हम तमाम की इंसानियत मर जाएगी वो बच्चे पर तैयारी नहीं मार रहा था वो 50 साल के मर्द पर तैयारी नहीं मार रहा था वो हर हिंदुस्तानी पर कुरानी कर रही थी अगर कोई उसको मुसलमान समझ रहा था तो मैं तुम पर अफसोस ही कर सकता उधर परेशानों ये हिंदुस्तान की आइडियोलॉजी को जो आग की तरह इस मुल्क को सड़न कर देगी आदतों को कमजोर करके रख देगी इस मुल्क को और हमारे वजीर आजम चाहे पूरे हिंदुस्तानियों का वजीर आजम है गुजरात के इलेक्शन में एक बात नहीं अफसोस के बारे में मगर अपना ही रोना बोले फिर तू चाहे बाबा बोले फिर तू मेंटल बोले बसमा सूर बोले कंगू देवी बोले सुना बोले मेंटल बोले ये बोले वो बोले वजीर आजम आप तू बोले तो इतनी बड़ी तकलीफ नहीं होना मानता हूं मैं मगर जो हो रहा है कभी आप उस पर तो बोलो बोलो अपने लोगों से मुसलमानों को पाकिस्तान नहीं कहना बोलो अपने जनता से कहो हम हमारी वफादारी को खत्म नहीं करना और एक बार भी नसीब का मसला है तो वजीर आजम गुजरात के इलेक्शन में बोल गए कि राम मंदिर का मसला 19 से पहले खत्म करना नहीं चाहते वजीर आजम आपके हिंदुओं के या हिंदुत्वा के वजीर आजम हो या पूरे मुल्क के वजीर आजम आप वजीर आजम ने तो आपको मंदिर और मस्जिद से क्या जरा आपको आपके वजीर आजम है यकीन आप हिंदू हो सकते हैं मगर आप एक तरफा बात कैसे कर सकते हैं आपको तो कहना चाहिए था कि मस्जिद और मंदिर का मसला है मगर नहीं वजीर आजम राम मंदिर की बात करेंगे बताइए आप जिसको हिंदुस्तान के आईन पर हंस उठाया वो आज तक आरएसएस के हंस को नहीं मिला और आरएसएस का और क्या है कि मैं हिंदू सोसाइटी के लिए काम करूंगा हिंदू मजहब के लिए काम करूंगा हिंदू आइडियोलॉजी को खाली करने के लिए काम करूंगा हमारे वजीर आजम को दस्तूर पर हंस किया आपने सही कहा अपील सिंपल ने अब चलाओ टीवी वालों कल से मिला ये बाधा कपिल सिब्बल ने सही कहा धर्मेंद्र बघेल साहब ने सही कहा दुष्यंत दवे साहब ने सही कहा क्या कहा कि बाबरी मस्जिद राम मंदिर के केस की सुनवाई जुलाई 2019 से शुरू होनी चाहिए हमारे वजीर आजम को बहुत दर्द हुआ पेट में बहुत दर्द हुआ देखो राम मंदिर को बोलिए प्राइम मिनिस्टर आप तो रुक जाओ आपके चेहरों को बदले दो आप मत बोलो क्योंकि आप हिंदुस्तान के वजीर आजम हैं आप फर्जदारी नहीं कर सकते मगर नहीं हमारे वजीर आजम ने उन तमाम चीजों को बाला साफ रख दिया और क्या कहा 6 तारीख को उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने
गुजरात में तकरीर करते कहा कि आज क्या तारीख है, तो लोगों ने पुकार कर कहा 6 दिसंबर क्या हुआ था, तो आम ने पुकार कर कहा मस्जिद शहीद हुई थी, तो योगी ने कहा ये कासिरों ने किया था। तैयार तकरीर मिनिस्टर है क्या हमको जरीर करें, जिसका सब साल इस मस्जिद के हमने हजार सलाह की सभाएं दी, जहां पर हमने अपने सरों को झुका कर अल्लाह की बारगाह में सजदा किया, आपका चीफ मिनिस्टर यह भाग इस्तेमाल करता चाहे विकास की बात है चाहे विवाद का मर्डर है। बताओ इलेक्शन कमीशन अब तक एक्शन नहीं लिया, अगर यही बात कोई मुसलमान बोल देता तो पूरा तूफान उठ जाता। रात के 7 बजे 8 बजे 9 बजे 10 बजे 11 बजे 12 बजे 1 2 3 24 घंटे हो जाते जैसा कि हम सुने इन बोल रहे कुछ नहीं होता और हम कुछ बोले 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 टीवी पर रोज लाके दिखाते मगर योगी बोल रहे हैं प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं अफरोज का असदुद्दीन को रूहानी से मारा गया, एक भारी जो टीवी चैनल दिखाए बाकी किसी टीवी चैनल पर कुछ नहीं था, सरकार दिखाने थे मोदी को बोले मोदी को बोले मोदी को बोले मोदी को बोले, मगर एक इंसान को रूहानियों से मारा जा रहा है, वीडियो निकाला जा रहा है, फिर मार कर उसको फिर मार रहा है और वीडियो में कह रहा है कि जब हम जिहाद की बात करेगा जो मर्जा की बात करेगा उसके बाद जला के कोई टीवी चैनल नहीं दिखाए और ये जो अंग्रेजी के चैनल दिखाए बाप के सब मोदी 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 अपना जिक्र कर रहे थे, इंसान का जिक्र नहीं कर रहे थे, इंसान का जिक्र नहीं कर रहे थे, खाली अब्बा अब्बा का जिक्र कर रहे थे, पिताजी पिताजी पिताजी। अरे इतना क्यों लड़ते जी, नवरूद को 400 साल मिले, लगा मतलब उसको भारी पड़ गया। याद रखो याद जो कर रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती है और 40 इंसानियत गवाह है कि कोई जुल्म करके अख्तियार को ज्यादा कर नहीं रह सकता, वहां जुल्म तुमको खत्म करके रखेगा इंसान का होता है उसको। अरे गुजरात के इलेक्शन में अजीब है पूरे के पूरे मंदिर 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 क्यों आ जा रहे हो आ जा रहे हो आ जा रहे हो आ जा रहे हैं, अरे क्या है भाई तुम मदरसे को नहीं जा सकते क्या, तुम खानखा को नहीं जा सकते, तुम जमात को नहीं जा सकते, तुम आलिम दीन से मिल नहीं सकते, हो नहीं सकते मुसलमान मिल गया तो और गए तो क्या करना मुसलमान, मैं भी भाई ग्रैंड पार्टी बनते हैं खाली बाजार बनाना उसके बाद कपड़े उतार के आगे घर में सो जाना, हमारा हाल एक ग्रैंड पार्टी का होगा मेरे भाई, ये हाल हुआ करके रख दिए हैं, आज गुजरात में कोई पूछने वाला नहीं है, पटेलों को देंगे रिजर्वेशन मुसलमानों की बात नहीं करेंगे, गुजरात को देंगे राजस्थान में मुसलमानों को नहीं, मराठों को देंगे महाराष्ट्र में मुसलमानों की नहीं, जान को हरियाणा में देंगे मगर हरियाणा के वो मुसलमानों को नहीं देंगे, क्यों नहीं देंगे नहीं ले सकते भाई, आप इसलिए तो कहता इसलिए नफरत फैल गई, सब समझ रहे कर लोग जिहाद कर रहे और हम क्या कर रहे हैं, आरएसएस बजरंगदल मोदी हम जिहाद कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम जहर की लालच में उत्तला हम लफ और जिहाद जहर कर रहे हैं, इतना जहर की लालच पैदा हो चुकी है कि शादियां नहीं हो रही हमारे बच्चों की, शर्म नहीं चाहिए मुसलमानों को
जो जज के नाम पर इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। बच्चिया घर से नहीं उतरी, गरीब बाप का क्या कर देगा? और शादी हो ही जाती तो शहजादे शादी के बाद बोलते तुम्हारे अब्बा बोले थे शादी के बाद गाड़ी दिलाते गाड़ी लेके आए, शादी के बाद तुम्हारे अब्बा बोले थे जो सुना मेरे साइकिल दिलाते नहीं दिलाए तो बेचारा भाग कहां से लाएगा? कुछ नहीं होना मुनाफिल के अल्फाज ज्यादा हो। मुनाफिल बोलते थे शादी हो गई तो बोलते नहीं कुछ नहीं होना, सीधी सारी शादी करना है, खाली दस चौदह सोना को बड़ा लोगों को बिजाने कुछ नहीं होना, और बिल्कुल नहीं होना। मेरे भाई शादी को आसान करो, शादी को आसान करो, जेल्स की लानत खत्म करो, मर्द बनो। तुम्हारी जिम्मेदारी है बीवी को खिलाना, तुम्हारी जिम्मेदारी है तुम्हारी मां की खिदमत करना, तुम्हारी बीवी की जिम्मेदारी नहीं है। तुम घर में बीवी ला रहे हो और मौका भी नहीं ला रहे हो, तुम घर में बीवी को ला रहे हो पुराने वाली को नहीं ला रहे हो, और जिम्मेदारी नहीं है करती है तो शाम उसको मिलता है, और जिम्मेदारी नहीं है कि तुम्हारी अम्मा की खिदमत करना, तुम्हारे बाप की खिदमत करना, तुम्हारी खिदमत करना, घर की नौकरानी रहना, घर की भोजन मिल जाना, नहीं औरत की जिम्मेदारी नहीं है। जो तुम्हारी मां है तुम्हारा बाप है तुम्हारा काम है, मर्द बनो, खिदमत की तरह घर मजबूत है, मर्द अगर आए तो मर्द नहीं जाए। अगर तुम्हें लाख और लाह सन्नम की मोहब्बत है तो सिर्फ जान जान के दिन झंडे निकालो तो नहीं करना, अगर झंडा लगाए तो फिर याद रखो शहजादी जन्नत की शादी आपको याद रखो कैसे सादगी से हुई थी। सुनो उसको खुलाम शहजादी जन्नत, मगर नहीं यहां तो खाली जबान से बोलेंगे उसके बाद भूल जाएंगे। मेरे जी दोस्तों और बुजुर्गो आप ही मस्जिद का रस्ता भी बड़ा अहम है, दुआ करिए, कसरत से दुआ करिए, खूब दुआ करिए कि अल्लाह हमको दुनिया में फिर से वो नजारे ना दिखाए जो हमने 25 साल पहले वहां पर हमने देखे थे कि बेबसी के आलम में हम देख रहे थे कि हम मस्जिद के गुंबद गिरते जा रहे थे, हम बेबसी के आलम में कि हमारी मस्जिद के इंसान को उठाकर दुनिया में दिखाया जा रहा था, उनको कीड़े नहीं दिखा रहे थे, हमारे जिस्म के सौ को हम दिखा रहे थे काट काट कर। ये हिंदुस्तान की मस्जिद का मसला नहीं है, हिंदुस्तान के इंसाफ का मसला है, ये मुल्क सिकंदम का मसला है। इसलिए मेरे जिस दोस्तों और बुजुर्गों खूब जा गांव का सर से अपने मस्जिदों का आबाद रखो, और डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। बड़े बड़े बातें कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में मसला तय होगा तो आस्था की बुनियाद पर नहीं होगा, अगर आस्था की बुनियाद पर होगा तो मैं कभी बोलेगा बोलेगा ये हमारे भारत की बड़ी लड़ी है। कैसा आस्था आ गई है मोटरसाइकिल को बनेगा, मेरे आस्था आ गई देते चार भाई ये लाइन में जा आस्था के ऊपर मसला हल नहीं हो सकता, कानून के ऊपर हो रहा और काम मुस्लिम मसला हल कर रहा है। करोड़ों रुपये काली अदालत की फीसों में दी जा रही है और ट्रिपल तलाक का मसला तो वकील साहब ने कस्टमर स्तर के साथ बड़ा बोर्ड महबूबनगर में मैं उनसे कहूंगा मेरे भाई ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कोई नहीं बता सकता कि एक साल बोले तो एक है या हो गई, कोई नहीं बता सकता। और हम तो जितने सेकुलर गवर्नमेंट्स हैं हिंदुस्तान में जितने रियासतों में सेकुलर गवर्नमेंट्स हैं हम उनसे भी ये कारोबार करते हैं
कि ये मोदी हुकूमत एक दिल को आपके पास भिजा रही है, उस दिल पर आप अपनी राय देने से पहले आपके रियासत के जिम्मेदारों को रहनुमाओं को बुलाए, उनसे मशवरा करें, उसके बाद अपनी राय कायम करके मरकज पर रवाना करें। और हम अपने वीर से उत्तर चंद्रशेखर राव से भी इस बात का मुताबा करते हैं कि हुकूमत अपनी राय लिखने से पहले तेलंगाना के उलमाओं को बुलाए, जिम्मेदारों को बुलाए, खवातीन के तर्जियों को बुलाए, उनकी ने कहा जाए कि हिंदुस्तान के वजीर आजम तो गुजरात में जाकर सब बोल रहे हैं, कंबोडेली पटमा को सब बोल रहे प्राइम मिनिस्टर, कभी भाभी का भी जिक्र कर लो ना, मगर नहीं कौन अपनी बात दूसरा भाई थे उनके साथ मैंने मैं हिंदुस्तान हिंदुस्तान में वाले दूसरा भाई हूं मेरा मस्त की रहा हो। हम तो ये उम्मीद करते हैं कि तमाम सकल पार्टियां तमाम जिम्मेदारों को बुलाकर हमारी राय ले आपकी बात सुनना करें और कम से कम हमारी बात को सुनो आप, क्योंकि हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा मसला कहां हमारे बात है, 20 लाख हिंदू भैया बैंड है, कोई पूछना नहीं हो तू मिले उनके साथ जो भी चले गए होंगे, वो वहां रह रहे दिल्ली में रह रहे वो वहां है, कोई पूछना नहीं और हमारे वजीराजों की फिक्र नहीं है, सेवाओं का मसला है, उनको पैसे देने का करो कुछ इंतजाम आप वही मसला है, सबसे ज्यादा उनके शादी शुरुआत किसमें इस्लाम में है, हिंदू अखबार ने रिपोर्ट किया कि सुप्रीम कोर्ट ने एक साहब से कहा कि तुम अपनी बीवी को नहीं छोड़ सकते, रणवीर से कहा कि तुम अपने साहब को नहीं छोड़ सकते, तुम उसकी मां क्यों नहीं छोड़ कर, अब आप बताइए कितना आ चुके, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है इस राजपाल से कि आप अपने शौहर को नहीं छोड़ना, उनकी मां की खिदमत करना और जब तक छोड़ने बोले नहीं छोड़ना, ठीक है भाई, ये मां की खिदमत करना कहां से आ गया है, और फिर एक बच्ची हत्या है 24 साल की है, वो अपने पसंद से जिससे शादी की उसके पास नहीं जा सकता, वो मुझे परेशान हूं मतलब जिहाद का नाम देती हूं, आप देखो मेरे भाई ये तमाम चीजें इसलिए सुप्रशासन बहुत जरूरी है कि अपने अपने जो मसायल है वो दारो खजा से रजू करिए, जाइए बैठिए उलमाओं के पास, यकीन जानिए उससे बहुत बरकत होगी, बहुत बरकत होगी, इंसाफ के ऊपर फैसला होगा, और इंसाफ क्या है, इंसान का बना हुआ नहीं बल्कि अल्लाह के रसूल का बना हुआ, उस पर फैसला होगा, किसी औरत की इसमें इंसाफ नहीं होगी इंशाअल्लाह होगा, जहां पर कदम खाने में जाइए उसको इस्तेमाल करिए, अगर आप उस मसल के लिए हैं तो जिस मसल के आप उनके पास जाएंगे वह खुदा के लिए जाइए, ऐसा ना हो कि कोई घर में बैठ के चले गए कंप्लेन दे दिए कोर्ट के बाद चले गए उसके बाद क्या होगा, कोई काम अगर करना है तो उसमें बरकत होना, अगर कोई चीज खत्म नहीं कर रहे तो अच्छी तरीके से बरकत होना, इंसान के तकाजों को पूरा करना और वो काम इन सही राहत को हो सकता है, लेकिन साहब तमाम जिम्मेदारों का